तो गाइस आपको क्या कभी छींक आया है? मारो का खोपड़ी तोड़ साले का मार। अरे गाइस ये तो मैं बस मजाक कर रहा था, बट क्या आप छींक से जुड़ा एक मज़ेदार फन फैक्ट जानते हैं? भले ही आपने नोटिस ना किया हो, पर इस वर्ल्ड में हर एक इंसान अलग अलग आवाज़ में छींकता है। जैसे अमेरिका के लोग छींकते हुए आचू कहते हैं, दूसरी तरफ फ्रांस के लोग छींकते हुए आचूम कहते हैं, जर्मनी के लोग छींकते हुए हाची कहते हैं, और दूसरी तरफ जापान के लोग छींकते हुए हाकशू कहते हैं। गाइस आपको ये मजेदार फैक्ट जान के कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और इसी तरीके के अमेजिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल लर्न विद नफीस को सब्सक्राइब करना मत भूलना।